मैं अमरावती महाराष्ट्र से रेखा साहू बात कर रही हूँ। मुझे लगभग 2 साल से खांसी की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम थी। मुझे इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम थी कि मैं रात को सो नहीं पाती थी और मैंने इधर अपना इलाज किया 7-8 डॉक्टरों से। उन्होंने मुझे दवा दी, होम्योपैथिक भी किया, एलोपैथिक भी किया, मगर उतने कुछ तो मुझे आराम रहता था। फिर बाद में मुझे फिर से समस्या चालू हो जाती थी। मैं बहुत ज़्यादा निराश हो गई थी। मैं जीवा का डॉक्टर प्रताप चौहान जी का प्रोग्राम देखती थी। वो प्रोग्राम देखते हुए मैंने एक दिन जीवा में कॉल किया और डॉक्टर अमित खत्री जी से अपॉइंटमेंट लिया और अपनी समस्या बताई और उन्होंने मुझे दवा दी। मैं आज मुझे दवा खाते हुए 3 महीने हो गए। मुझे बहुत ज़्यादा आराम है खांसी में।